हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। और आज हम आप लोगों को साइलेंसर चेंज करके दिखाएंगे ट्रैक्टर को। और देखना, आप साउंड चेक करना, वही साइलेंसर है जो हमने 44 था हमारे पास जब डाला था, वो साइलेंसर है ये। चलो आपको दिखाएंगे कि कैसी साउंड देता है ये। वो 744 थी, 855 है। साउंड में फ़र्क देखें क्या है। चलो एक बार ये बैक कैमरा करके दिखाता हूँ। ये देखो, ट्राली जुड़ी खड़ी है ट्रैक्टर के। ये ट्राली छोड़ लेते हैं हम एक बार, फिर उसके बाद में दिखाएंगे आप लोगों को साइलेंसर चेंज करके। अब तो इसी साइलेंसर की आवाज़ सुना के दिखाएं पहले तो, फिर दिखाएंगे आप लोगों को। चलो चलते हैं, ट्राली को एक साइड में लगा देते हैं। देखना आप लोग, धुआं फेंक रहा है क्या। चलो दोस्तों, ट्रैक्टर को एक बार अंदर कर लेते हैं, उसके बाद दिखाएंगे आप लोगों को। फिर करना चेक आउटलुक साइलेंसर चेंज करने के बाद। एक बार अंदर खड़ा कर लेते हैं ट्रैक्टर को। बाहर धूप बहुत है, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। बाइक हटाई मोहित, बाइक हटा। देखो दोस्तों, ये है साइलेंसर वो, ये वाला। और आप लोगों ने देखा ही होगा, हमने 44 पर चढ़ाया था और अब ये वाला उतार के ये वाला लगाने वाले हैं। और वो 44 वाली वीडियो ने देखी हो तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग देख लेना वो वीडियो भी। और अब दिखाते हैं आप लोगों को सेट करके। नीचे के कैमरे उतार के साइलेंसर, ये देखो कैसे हो रखा है टेढ़ा ऐसे। और दोस्तों चेक, इधर से नहीं, इधर से अच्छा व्यू आ रहा है। ये देखो आप लोग, एक नंबर का थी। चलो आपको साउंड और सुना देते हैं कैसी साउंड आती है ट्रैक्टर की। पहली बार तो आपने सुनी थी ट्राली छोटी, जब अपने हमने अंदर लाए, जब तक वीडियो चालू थी, आप लोग देख सकते हो वो साउंड। तो अब ये साउंड और चेक करना कैसी आती है, करवाते हैं चेक साउंड।
आप लोग बताना कमेंट करके, और वीडियो अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें, और बहुत अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। और आप लोगों को दिखाएंगे, कुछ शॉर्ट्स बीच में डाल देंगे वीडियो के। और मिलते हैं कल एक और न्यू वीडियो में। कल तक के लिए बाय बाय।